नमस्ते। नमस्ते। नमस्ते मैडम। नमस्ते। मैडम जी बोलो। देखिए हमें हो गई खांसी। अच्छा। और खांसी इतनी हो रही है मैडम, इतनी हो रही है, जाने का नाम नहीं ले रही है। अच्छा, खांसी हो रही है। खांसी हो रही है, आह, जल्दी इलाज कर दीजिए मैडम। अच्छा, पहले चेक कर लीजिए हम, फिर देखिए। नाम बताओ। हाँ? नाम बताओ। नाम सोहन, उम्र 35। 35 ही मैडम। हाँ सही है। कहाँ से आए हो? गोरखपुर देवरिया। तो आपको खांसी हो रही है? अच्छा जी। जान कब से हो रही है आपको खांसी जी? मैडम 1 महीना से खांसी हो रही है। 1 महीने से खांसी हो रही है, तो आप तो कहीं दिखाया नहीं किसी डॉक्टर को? दिखाया नहीं, आराम नहीं हो, मुझे पता नहीं क्यों हो रही है। अच्छा, हमें पता है किस लिए हो रही है। किस लिए हो रही है? मैडम हमारा मैडम था ना, हमारे बीवी। लंबा लंबा सांस लो, छोटा आस्ते छोड़ो। हमारा बीवी था, जब वो बीवी था हमारा, तो हमारा बीवी हमें रोज डेली दूध देता था पीने को, तो डेली दूध शाम को। अच्छा, तो बीवी अब कहाँ चला गया? चला गया ना, छोड़ दी? मायके चली गई है। अच्छा, मैं तो तब से मैडम हमारी खांसी इतनी आ रही है, और तब से ही खांसी आ रही है। वो दूध डेली दूध पिलाती थी हमारे लिए, और हमें खांसी बिल्कुल होती नहीं थी। और जब से हो गई है मैडम, तब से खांसी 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 अच्छा, ये नहीं जा रही है। हम सोचते हैं हमारी खांसी चली जाए कैसे ही। अच्छा, हाँ मैडम चली जाएगी ना। चली जाएगी बिल्कुल। हम दवाइयाँ दे देंगे आपको, दवाई देंगे। दवाई सिरप दे देंगे हाँ आपको। हाँ हाँ, वही तो हम चाह रहे हैं, और हमें दवाई दे दो। अच्छा, देखिए मैडम, इसका खांसी से क्या मतलब है? अरे देखना पड़ता है। पर मैडम आप इलाज बहुत अच्छे से करते हो, सच में इलाज से बहुत अच्छे से। कसम जैसे बांधती है ये ना, जैसे डॉक्टर भी नहीं बांधता मैडम। आप तो लेडी डॉक्टर हो, इसे घुमा वैसे तो मिल जाएगा वो, अपने आप ही मिल जाएगा। ये ऑटोमेटिक सिस्टम है इसका। मैडम फूल रहा है, वो खुलेगा खुलेगा, फट रहा है, फटेगा। फटेगा अभी। हिलाओ मत। सही है। अच्छा है। सही है। हाँ ठीक है मैडम, ये तो ठीक है ही है। बीपी चेक करवा। हाँ हम तो बीपी तो हमारा सही रहेगा, हमें पता है। क्यों बीवी नहीं है ना, इसीलिए बीपी सही रहेगा। बीपी होता तो बीपी सही जो तो लो कर देता है बिल्कुल। अच्छा, बीपी लो कर देता है। हाँ पता है, खांसी का तुम शादी किस लिए किया था? हाँ शादी के तो फायदा ही था, पर जब से रुक गई तब से नुकसान हो रहा है, क्योंकि खांसी ना, खांसी में आराम नहीं हो रहा। अब जब तक दूध नहीं मिलता। एक काम करो। हाँ मैडम। तुमको हम देसी दवाई बताते रहे। नहीं मैडम। बता रहा है, सुनो तो ध्यान से। हाँ आधी किलो दूध लो, हल्दी डालो, गुड़, गुड़ जानते हो गुड़, उसमें डाल के खौला के पी जाओ, तुम्हारा खांसी बंद हो जाएगा। वो दूध से नहीं होता है मैडम। अच्छा, हाँ वो बीबी दूध है ना, वो दूसरा दूध था। वो बीबी कौन सा दूध देता है? उसके पास 2 बड़ी बड़ी फैक्ट्री हैं, उसका दूध पिलाती थी वो। अच्छा, हाँ 2 बड़े बड़े फैक्ट्री है, हाँ। उसका दूध पिलाती थी। मुझे दूध से जब तक नहीं मिलेगा आराम नहीं होगा मैडम। यहाँ पे अगर दूध है, दवाई मिलेगा यहाँ पे तो। आपके पास भी तो फैक्ट्री है बड़ी बड़ी? मेरे पास नहीं है। है मैडम, है। सोचो मैडम, मेरे पास कहाँ इलाज है? कर दो ना मैडम। आप देखो यहाँ पे आए हो तो आप दवाई डॉक्टर मिलेगा। भगवान का रूप होता है, आप वो इलाज ठीक करो है। तो सही है। देखो वो बात ठीक है कि डॉक्टर भगवान का रूप होता है, हाँ। मरीज में ठीक करता है, लेकिन मेरे पास दूध की व्यवस्था नहीं है। आपको मैं सिर्फ दवाई दे सकता है। मेरा खांसी जाएगा नहीं, खांसी तो भेजेगा ना। दवाई जाएगा, हम दवाई देगा ना। नहीं गया खांसी तो जाएगा ना। नहीं गया तो दूध मिलेगा ना। कैसा पेशेंट है? कह रहा 2 दूध की फैक्ट्री है आपके पास। हाँ वो तो मुझे भी पता है कि मेरे पास 2 दूध की फैक्ट्री है, पर इसके लिए नहीं है, तो मेरे घर वाले के लिए है। अब मैं इसे कैसे दूंगी? और क्या कहा जाता है कि डॉक्टर भगवान के रूप होते हैं, तो ये मरीज है हमारे पास आया है, बहुत दूर से चल गए, तो इसको बीमारी सही करना है। इसको हम लोग को फर्ज बनता है कि मतलब मरीज कैसा भी आए
तो उसके मतलब रोते हुए आए, हंसाते भेजो उसको, फर्ज फर्ज बनता है कि उसको सही करके भेजो। तो क्या करें दोस्तों, आप लोग बताइए, इसको खांसी सही करें कि नहीं करें, हमें तो कुछ समझ नहीं आता है। क्योंकि हमारे पास ये बोल रहा है कि दूध हमारा मैडम था तो फैक्ट्री था तो पिलाता था, हमारा खांसी सही हो जाता था। और हमारे पास भी 2 फैक्ट्री है, तो हमारा भी सिर्फ हमारे पति देव के लिए, और ये कह रहा है दूध से सही होगा, दवाई से नहीं सही होगा। ये भी बेकार है कि अपने मोहल्ले पड़ोसा में देख लेता, खांसी सी सही हो जाती। लेकिन क्या करें, चलते हैं, देखते हैं, सोचते हैं, मन तो नहीं हो रहा है, लेकिन कुछ कुछ डर लग रहा है अंदर में, कुछ कुछ गड़बड़ ना हो जाए। पिला दो मैडम, इसके साथ पिला दो, सोचो मत। देखो कैसे बोल रहा है, सोचो मत। पिला दो पिला दो पिला दो। इसकी खांसी ज्यादा आ रही है। इडियट तुम, छोड़ेगा कैसे छोड़ेगा, आता है आता है आता है आता है, तसल्ली रखाता है, आता है। इसके पास ज्यादा आता है। ठीक है, मैंने सोच लिया। पिला दो मैडम, जल्दी पिला दो। देखो बार बार नहीं आना, फिर एक ही बार खांसी खत्म हो जाए तो आएंगे। चलो आ जाओ। बस मैडम, बस गर्दन तक। देखो किसी से बताना नहीं, और बार बार दोबारा मत आना मेरे पास, बिल्कुल नहीं, भूल जाना, बिल्कुल भूल जाएंगे। भूल जाना। हाँ चलो ठीक, आज तो आपने इलाज किया बढ़िया वाला मैडम। चलो ठीक है। हम यही चाह रहे थे। हाँ खांसी का इलाज तो आपने कर दिया मैडम।